अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार फ्रेंड्स। मैं डॉक्टर गयासुद्दीन। आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी में हिचकी के बारे में। क्या आप जानते हैं प्रेगनेंसी में हिचकी क्यों आती है, कैसे आती है, इसके कारण क्या हैं, इसके लक्षण क्या हैं, इससे कैसे बचाव किया जा सकता है। गर्भ अवस्था के दौरान अक्सर महिलाओं के शरीर में बहुत सारे बदलाव आते हैं, वहीं उन्हें कुछ मानसिक और शारीरिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। एक ऐसी ही समस्या है गर्भ अवस्था के दौरान हिचकी आना। हिचकी आने के कारण अक्सर महिलाओं को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है, वहीं उन्हें गले में भारीपन भी महसूस होता है। लेकिन गर्भ अवस्था के दौरान हिचकी आना स्वाभाविक है या इसके पीछे कोई कारण है? इस बात में कोई दो राय नहीं कि गर्भ अवस्था के दौरान हिचकी आने पर महिलाओं को काफी असुविधा का सामना करना पड़ता है। लेकिन आपको बता दें कि गर्भ अवस्था के दौरान हिचकी आना कोई गंभीर समस्या नहीं है। 36.6% महिलाएं गर्भ अवस्था के दौरान इस समस्या से गुजरती हैं। जब महिलाएं पेट के संक्रमण से शिकार हो जाती हैं तब भी हिचकी आ सकती है। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया के कारण यह पेट का संक्रमण होता है। जब महिलाएं रिफ्लक्स की समस्या का शिकार हो जाती हैं तब भी हिचकी आने की संभावना बढ़ जाती है। जब महिलाएं जल्दी जल्दी खाना खाती हैं तब भी हिचकी आना शुरू हो जाता है। जब महिलाएं जरूरत से ज्यादा खाना खा लेती हैं तब भी हिचकी आनी शुरू हो जाती है। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाएं घबराहट या ज्यादा उत्साहित महसूस करती हैं तब भी हिचकी आ सकती है। जब महिलाओं को पेट फूलने की समस्या होती है तब भी हिचकी आ सकता है। जब महिलाएं कार्बोनेटेड पेय पदार्थ का सेवन करती हैं तब भी यह समस्या हो सकता है। अपच के कारण या तनाव के कारण भी हिचकी आ सकता है। गर्भ अवस्था के दौरान हिचकी से बचाव कैसे करें? गर्भ अवस्था के दौरान कार्बोनेटेड ड्रिंक्स का सेवन न करें। मसालेदार भोजन से बचें। भरपूर मात्रा में पानी पिएं। जल्दी जल्दी खाना न खाएं। खाना आराम से खाएं। प्रेगनेंसी के दौरान हिचकी को कैसे दूर करें? नींबू और अदरक का इस्तेमाल करें। नींबू अदरक चूसा जाए तो हिचकी की समस्या दूर किया जा सकता है। गहरी लंबी सांस लें। भरपूर मात्रा में पानी पिएं। अगर हिचकी आए तो अपने दोनों कानों को कस के बंद करें और उसके बाद अपनी जीभ को बाहर निकालें और कुछ समय तक इसी अवस्था में रहें। ऐसा करने से हिचकी आना बंद हो सकता है। अगर आपको भी हिचकी आने की ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें और इसका इलाज कराएं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। थैंक यू।